हाय व्यूवर्स, गुड आफ्टरनून। तो ये है मेरा रात का डिनर। और डिनर में मैं बनाई हूँ चिकन, ड्राई चिकन और रोटी, और साथ में मैंने काट लिया खीरा और प्याज। तो आज का ये स्पेशल डिनर है, घर का ही बना हुआ सिंपल। आज चिकन बाहर से नहीं आया, घर का ही चिकन है, मैंने इसे खुद बनाया है। तो व्यूअर्स, मेरा ये प्लेट अच्छा लगा, डिनर का प्लेट, तो मेरे वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा और अपने फ्रेंड्स और फैमिली मेम्बर्स को ज़रूर शेयर कीजिएगा। और आप भी अपना डिनर ज़रूर कीजिएगा। तो ठीक है व्यूअर्स, थैंक यू फॉर वॉचिंग।